रहा है, तो ऐसे डॉक्टर से तो डर लग रहा है। जो 35% पा करके एलएलबी हो जा रहे हैं, ऐसे वकील से डर लग रहा है। अच्छा, तो तुझे डर लगता है आरक्षण वाले डॉक्टर से इलाज करवाने में? तो एक काम करना, तू वहाँ किस लिए जाती है? भारत में एक से एक बड़े बड़े बाबा हुए हैं ना, जो बिना आरक्षण वाले चुटकियों में कैंसर ठीक करते हैं। चौथी स्टेज का नहीं विश्वास हो रहा, तो देख बेटा, एक किडनी थी तुम्हारे पहले जन्म से, अब 2 हो गई। फोर्थ स्टेज के कैंसर ठीक हो रहे हैं जिनका अमेरिका में भी इलाज संभव नहीं है। देखा, चौथी स्टेज का कैंसर ठीक हो रहा है। तू जैसे को यहीं जाके इलाज करवाना चाहिए, कहाँ आरक्षण वाले डॉक्टर के पास जाएगी? और तू बोल रही है मेरिट बेस्ड सब कुछ होना चाहिए, तो तू भी तो वकील है, मेरिट बेस्ड है ना शायद। तो ये बता, वकालत छोड़ के दिन रात बीजेपी का गांड क्यों चाटते रहती है? मैं कभी भी किसी औरत को गाली नहीं देती, लेकिन पता नहीं तुझे देखती हूँ ना तो मुंह से एकदम बदबदा के गाली निकलता है। सुअर जैसी तो शकल है, कहीं भी आ जाती है, साला मन घिनघिना जाता है तुमसे। सही बता रहे।